हे वेलकम बैक गाइस। बहुत दिन बाद आ चुका हूँ एक नए वीडियो के साथ। आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं T7000 पेस्ट की, जो कि एक मल्टीपर्पज़ पेस्ट है जिसको आप अपने मोबाइल, प्लास्टिक, बहुत सारे मटेरियल भी यूज़ कर सकते हो। तो ये मेरे को मीशो से 111 रुपीज़ का पड़ा है। सो इसको ओपन करते हैं। सिंपल सी पैकेजिंग में ऐसे बॉक्स में आया है, क्योंकि ज़्यादा कोई बड़ी चीज़ नहीं है। और इसको ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो पेस्ट कुछ दिखने में इस तरीके का है। और जो है बताते हैं पेस्ट काफ़ी अच्छे क्वालिटी का है, मैंने जितना रिव्यू पढ़ा था। और ये जो है 50 ml के ट्यूब में आया हुआ है। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसका जो है यूज़ करके बताएंगे, कुछ चीज़ें रिपेयर करेंगे। तो उसके लिए वीडियो को लाइक करते, चैनल को सब्सक्राइब करते। और हाँ, फुल वीडियो जो है अपलोड हो चुकी है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। बाय बाय।